हेलो फ्रेंड्स, आई एम डॉक्टर बलराम और इस वीडियो में हम देखने वाले हैं बेस्ट कफ सिरप। हम सूखी खांसी के लिए बहुत ही अच्छी दवाइयाँ देखने वाले हैं इस वीडियो में। तो अगर आप फार्मेसी कर रहे हैं या मेडिकल स्टूडेंट हैं और अगर आप बड़े बूढ़े जो भी आप देख रहे हैं वीडियो, सभी के लिए हेल्पफुल है ताकि आपको मेडिसिन से रिलेटेड जानकारी आपको होनी ज़रूरी है। तो इसमें हम बेस्ट कफ सिरप देखने वाले हैं जो कि आप 2 से 3 बार अगर एक सिरप लेते हैं पीते हैं तो आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। तो ये बहुत ही अच्छी सिरप है। तो इसमें हम देखने वाले हैं जो कि बड़े बूढ़ों और बच्चों के लिए, सभी के लिए वीडियो ज़रूरी है। सिरप सभी के लिए है। तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं ड्राई कफ सिरप, और जो दोनों खांसी में चलती है जैसे कि सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी, तो हम आपको बता देंगे। इसमें हम आपको बताएंगे कि 100 ml सिरप का कितना प्राइस होगा, कितने की सिरप आएगी, कौन कौन सी बीमारी में चलती है, क्या इसके लाभ हैं, सभी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली। तो वीडियो को सबसे पहले लाइक कर दें, अगर हमारे चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको ऐसी ही वीडियो मिलती रहे जैसे कि आप देख रहे हैं। तो सभी जानकारी इसमें मिलने वाली, जो कि हमारी फर्स्ट सिरप है कफ ड्रिल सिरप। कफ ड्रिल सिरप है हमारी सबसे पहली, जो कि ड्राई कफ में बहुत ही उपयोगी है, जो कि 100 ml में आपको MRP की बात करें तो 97 रुपीज़ में आपको 100 ml का सिरप मिल जाएगा। जो कि हम देखें तो आपको सूखी और बलगम वाली खांसी, दोनों ही खांसी में उपयोगी है। जो कि आपकी नाक बंद होती है, जैसे कि सूखी या उत्पादक वाली खांसी, वायु मार्ग से जलन, अगर आपको सांस लेने में जलन होती है, एलर्जी है, बलगम या धुएं के कारण एलर्जी है, तो आपको ये बहुत ही उपयोगी है। श्वसन संक्रमण से बचाव के लिए ये सिरप बहुत ही उपयोगी। अगर आपको बहुत दिनों से सूखी खांसी आ रही है तो एक बार सिरप ट्राई कर सकते हैं। अगर आप दो तीन बार ये सिरप पीते हैं तो आपकी खांसी में बहुत ही लाभ होगा, ठीक हो जाएगी। तो ये कफ ड्रिल सिरप आप ज़रूर लें, जैसे कि आप देख पा रहे हैं वीडियो में। तो ऐसे ही आपको कफ ड्रिल सिरप का जो आप देख पा रहे हैं सिरप का बोतल, तो इसमें आप ऐसे ही पैकेजिंग देख पा रहे होंगे। तो ये बहुत ही अच्छी सिरप है। हम सेकंड जो सिरप देखने वाले हैं वो है कोडी स्टार DX। कोडी स्टार जो DX सिरप है बहुत ही अच्छी सिरप है, जो कि सूखी खांसी के लिए है। और जो हमने पहले जो मेडिसिन देखी वो सूखी और बलगम वाली खांसी दोनों के लिए था, ये केवल सूखी खांसी के लिए। जैसे कि कोडी स्टार DX खांसी सिरप एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसके इस्तेमाल सूखी खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। यह मस्तिष्क में खांसी के केंद्र की गतिविधि को कम करके काम करता है। यह एलर्जी के लक्षणों जैसे बहती नाक, आँखों से पानी, छींक और गले में इरिटेशन इरिटेशन से राहत देता है। तो ये आपको बहुत ही हेल्पफुल होगी आपकी खांसी में, सूखी खांसी में। अगर आप इसे सुबह शाम 5 ml लेते हैं, अगर आप बढ़े हैं तो आपको 5 ml सुबह शाम और दिन में 3 बार भी ले सकते हैं। अगर आप बच्चों को दे रहे हैं तो आपको 2 से 3 ml देना है और दिन में 2 बार देना है, तो आपकी खांसी ठीक हो जाएगी अगर आपको सूखी खांसी है। तो आप देख पा रहे हैं सिरप का, आप सेप देख सकते हैं, पैकेजिंग देख सकते हैं। ऐसे एक छोटा सिरप आप ले सकते हैं जो कि 100 ml में अगर आप लेना चाहते हैं तो उसका प्राइस की बात करें तो MRP 90 रुपये में आपको 100 ml सिरप मिल जाएगा। हम थर्ड जो मेडिसिन या सिरप देखने वाले हैं खांसी का वो है हमारा ZX। आप देख पा रहे हो ZX प्लस, तो ये भी हम देख लेते हैं। ZX प्लस खांसी सिरप शुगर फ्री, जिसके लिए शुगर होती है उसके लिए ये मेडिसिन बहुत ही अच्छी मेडिसिन है, क्योंकि ये शुगर फ्री है, इसमें शुगर नहीं है। तो शुगर फ्री एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसका इस्तेमाल सूखी खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। यह छींकने, नाक बहने, आँखों में पानी निकलने और गले की जलन जैसे एलर्जी के लक्षणों से राहत दिलाता है। यह बंद नाक या जकड़न से भी राहत दिलाता है। तो ये तीनों मेडिसिन आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल हैं। अगर आप सूखी खांसी है तो आपके खांसी आपको तुरंत राहत दिलाएगी ये दवाइयाँ, जो कि आपको अगर बड़े हैं तो सभी मेडिसिन, तीनों मेडिसिन आप दिन में 2 या 3 बार 5 ml ले सकते हैं। और अगर बच्चों को दे रहे हैं तो आपको 3 ml, 2 से 3 ml दिन में 2 से 3 बार दे सकते हैं। अगर ज़्यादा खांसी है तो आपको दिन में 3 बार दे सकते हैं, और अगर कम है तो आप दिन में 2 बार ही दें।
तो ये हमने देखा कि खांसी के लिए बहुत ही अच्छी दवा है। जैसे कि अब जेडेक्स प्लस सिरप आप देख पा रहे हैं, इस पैकिंग में आती है, ऐसे आप देख पाएंगे। तो ये मेडिसिन आपके लिए खांसी के लिए बड़े बूढ़ों बच्चे सभी के लिए हेल्पफुल हैं। जैसे कि अभी सीज़न चल रहा है सर्दी खांसी जुकाम का, तो आप इनमें ये मेडिसिन ले सकते हैं। और ये केवल हमने जो फार्मेसी वाले स्टूडेंट के लिए है उसके लिए वीडियो है, तो ये नॉलेज पर्पस के लिए वीडियो है। तो आप एक बार अगर मेडिसिन लेते हैं तो आप डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें। यह हमारे नॉलेज पर्पस के लिए वीडियो है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि ऐसे ही मेडिसिन के नॉलेज जानकारी के लिए आपको वीडियो मिलती रहे, क्योंकि दवाइयों की जानकारी होना बहुत आवश्यक है। जैसे कि आजकल बहुत सी बीमारियां चल रही, तो ऐसे में आपको जानकारी होना ज़रूरी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।